محترم طلبائے کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کتاب کے اگلے سبق میں عقود الانامل کا ذکر آ رہا ہے، اس موقع پر مناسب معلوم ہوا کہ ایک ویڈیو کے ذریعے عقود الانامل کی وضاحت کر دی جائے تاکہ طلباء کے لیے اسے سمجھنا آسان ہو۔ عقود الانامل عرب کے ہاں گنتی کا ایک خاص طریقہ تھا کہ عرب ہاتھ کی 10 انگلیوں پر 1 سے لے کر 10,000 تک عدد شمار کرتے تھے۔ یہ طریقہ عقود الانامل کہلاتا تھا۔ عقود جمع ہے عقدن کی، اور عقدن گرہ کو کہتے ہیں، جیسے دھاگے وغیرہ میں کوئی گرہ لگائی جائے، اس کو باندھا جائے، اور یہاں پر عقد سے مراد ہاتھ کی انگلیوں کے جوڑ ہیں۔ اور انامل جمع ہے انملتن کی، اور انملہ انگلی کو کہتے ہیں۔ تو عقود الانامل کا معنی ہوا انگلیوں کے جوڑ۔ تو عرب ہاتھ کی ان 10 انگلیوں کے ذریعے 1 سے لے کر 10,000 تک عدد بتلایا کرتے تھے، اور یہ طریقہ ان کے ہاں عام رائج تھا۔ چھوٹا بڑا ہر ایک اس کو جانتا تھا، حتیٰ کہ تاجر تو اس سے بہت فائدہ اٹھاتے، اور کوئی شخص کسی چیز کی قیمت وغیرہ پوچھتا تو عموماً ہاتھ کے اشارے کے ذریعے قیمت بتلا دیتے تھے، یا بعض اوقات دوسروں سے چھپانا مقصود ہوتا تو زبان سے بتلانے کے بجائے ہاتھ سے اشارہ کر دیتے، اور دیکھنے والا سمجھ جاتا کہ کی چیز کی قیمت کیا ہے۔ عقود الانامل کے اس طریقے میں دائیں ہاتھ کے ذریعے 1 سے لے کر 99 تک عدد بیان کیے جاتے ہیں، یعنی اکائیاں اور دہائیاں دائیں ہاتھ کے ذریعے بیان ہوتی ہیں، جبکہ سینکڑے اور ہزار بائیں ہاتھ کے ذریعے بیان ہوتے ہیں۔ تو عقود الانامل میں یہ دائیں ہاتھ کے ذریعے 1 سے لے کر 99 تک عدد بیان کیے جاتے تھے۔ یہاں پر انگلیوں کے نام بھی یاد کر لیجئے۔ عربی میں اس سب سے چھوٹی انگلی کو خنصر کہتے ہیں، اور ساتھ والی کو بنصر، اور درمیان والی سب سے لمبی انگلی اس کو وسطی، اور شہادت کی انگلی کو سبابہ کہتے ہیں، سبابتن، اور انگوٹھے کو ابہامن۔ تو خنصر، بنصر، وسطی، سبابہ اور ابہام۔ تو اس طریقے کے اندر دائیں ہاتھ کے ذریعے، جیسے میں نے بتلایا، اکائیاں اور دہائیاں بیان کی جاتی تھیں۔ اکائیاں یعنی 1 سے لے کر 9 تک عدد، اور دہائیاں یعنی 10, 20, 30, 40, 90 تک۔ تو اکائیاں جو ہیں وہ خنصر، بنصر اور وسطی، ان 3 انگلیوں کے ذریعے اکائیاں بیان کی جاتی تھیں، جبکہ سبابہ اور ابہام کے ذریعے دہائیاں بیان کی جاتی تھیں۔ اور طریقہ یہ تھا کہ اگر مثلا 1 کا اشارہ کرنا ہے تو خنصر کو موڑ دیں، یہاں تک کہ جتنا موڑ سکتے ہیں، لیکن اس طریقے سے کہ خنصر کا سر اس کی جڑ کے قریب ہی رہے۔ یہ 1 کی علامت تھی۔ 2 کا عدد بتلانے کے لیے خنصر کے ساتھ ساتھ بنصر کو بھی موڑ دیں، لیکن اس طریقے سے کہ دونوں کا سر اپنی جڑ کے قریب رہے۔ ایک یہ ہے کہ انگلی کو پورا موڑا جائے کہ وہ پوری ہتھیلی کے انگوٹھے کے اوپر آ جائے، یہ اس طرح نہیں موڑنا، بلکہ انگلی کو تھوڑا سا موڑنا ہے کہ اس کا سر اس کی جڑ کے قریب رہے۔ تو یہ 1 کی علامت ہوئی، صرف خنصر کو موڑا، اس کے ساتھ ساتھ بنصر کو موڑا، یہ 2 کی علامت۔ 3 کا اشارہ جو تھا وہ وسطی کو بھی ساتھ موڑ دیں، خنصر، بنصر اور وسطی تینوں کو موڑ دیا، اور تینوں کے سر اپنی جڑوں کے قریب ہی ہیں، تو یہ 3 کی علامت تھی۔ 4 کی علامت یہ ہے کہ خنصر کو سیدھا کر دیں جبکہ بنصر اور وسطی کو جھکا رہنے دیں، یہ 4 کی علامت تھی۔ 5 کا عدد بتلانے کے لیے خنصر کے ساتھ بنصر کو بھی سیدھا کر دیں، اب صرف وسطی جھکی ہوئی ہے، خنصر اور بنصر سیدھی ہیں، یہ 5 کا عدد تھا۔ 6 کا عدد بتلانے کے لیے اب بنصر کو صرف جھکا دیں اور خنصر اور وسطی کو سیدھا رکھیں، یہ 6 کی علامت تھی۔ لیکن 6 تک
आदत बतलाने में तीनों उंगलियों के सर अपनी जड़ों के करीब ही रहे। सात का आदत बतलाने के लिए खिनसर को हथेली पर जितनी दूर तक ले जा सकें तो ये सात की अलामत है। आठ की अलामत खिनसर के साथ साथ बिनसर को भी साथ मोड़ दें। देखिए, अब खिनसर और बिनसर का सर जो है वो अंगूठे का जो नरम हिस्सा है उसके ऊपर है, ये आठ की अलामत है। और नौ के लिए वुस्ता को भी इनके साथ मोड़ दें। तो नौ की अलामत यह है कि खिनसर, बिनसर और वुस्ता तीनों खूब दूर तक मोड़कर अपनी हथेली पर रख दें। यह है नौ की अलामत। दोबारा देख लीजिए, एक के लिए सिर्फ खिनसर, ये एक की अलामत है, खिनसर को मोड़ा, बिनसर को मोड़ा, ये दो की अलामत है, और वुस्ता को भी इनके साथ मोड़ दिया तो ये तीन की अलामत है, खिनसर को सीधा किया तो चार की अलामत, बिनसर को भी साथ सीधा कर दिया, अलबत्ता वुस्ता मुड़ी हुई है, ये पांच की अलामत, और छह के लिए सिर्फ बिनसर को मोड़ें और खिनसर और वुस्ता को सीधा रखें, ये छह की अलामत। सात के लिए खिनसर को जितनी दूर तक मोड़ सकें, अपनी जड़ से जितना दूर ले जा सकें, ये सात की अलामत है। और आठ के लिए बिनसर को भी इसके साथ मोड़कर दूर तक रखते हैं हथेली पर। और नौ के लिए ये अलामत मुकर्रर थी कि वुस्ता को भी साथ मोड़ दें। ये इकाइयां जो हैं ये खिनसर, बिनसर और वुस्ता के जरिए बयान हो रही हैं, जबकि सबाबा और इबहाम इन दोनों के जरिए दहाइयां बयान होती हैं। दहाइयां बतलाने का तरीका ये है, मसलन दस की अलामत ये है कि आप सबाबा को मोड़कर अंगूठे के दरमियान वाले जोड़ पर रख दें, जो नाखून से नीचे अंगूठे का जोड़ है इस जोड़ पर सबाबा को रख दें, ये एक मुतवस्सित दर्जे का दायरा बन गया, ये है दस की अलामत। बीस की अलामत ये है कि आप अंगूठे को सबाबा और वुस्ता के दरमियान ले आए, उनके दरमियान में दाखिल कर दें, इस तरीके से कि अंगूठे का नाखून जो है वो सबाबा की पहले पोरे के साथ लगा हुआ हो। ये बीस की अलामत है कि अंगूठे को सबाबा और वुस्ता के दरमियान दाखिल कर दिया इस तरीके से कि अंगूठे का नाखून सबाबा के पहले पोरे के साथ लगा हुआ हो। और तीस की अलामत यह है कि अंगूठे के सर पर सबाबा का सर रख दें, ये एक बड़ा दायरा बन गया, ये तीस की अलामत है। 40 के लिए सबाबा को भी सीधा रखें और उसके साथ अंगूठे को भी सीधा रखें, और फिर इस अंगूठे को सबाबा की पुश्त पर जितना ले जा सकें ले जाएं, ये 40 की अलामत है। आप देख रहे हैं कि अंगूठा सबाबा की पुश्त की जानिब गया हुआ है और अंगूठा बिल्कुल सीधा है, ये है 40 की अलामत। 50 की अलामत ये है कि अंगूठे को हथेली के दरमियान मोड़ दें, जितना मोड़ सकें, इस तरीके से कि अंगूठा हथेली के अंदर ही रहे, बाहर न निकले, और अंगूठे का सर उसकी जड़ के जितना करीब ले जा सकें, ये 50 की अलामत है, 50 की। 60 की अलामत ये है कि आप इबहाम यानी अंगूठे के नाखून पर सबाबा का दरमियाना पूरा रख दें, इस तरीके से कि अंगूठे का नाखून पूरी तरह सबाबा के नीचे छुप जाए और यह सबाबा का एक पूरा अंगूठे से आगे निकला हुआ है। तो यह है 60 की अलामत। देखिए, नाखून पूरी तरह छुप गया सबाबा के नीचे और एक पूरा सबाबा का अंगूठे से आगे निकला हुआ है, यह 60 की अलामत। 70 की अलामत ये थी कि अंगूठे को सबाबा के साथ मिलाएं, सीधा रखें, सबाबा भी सीधी, अंगूठा भी सीधा, अंगूठे को सबाबा के साथ मिलाया और फिर थोड़ा सा ऊपर ले गए कि सबाबा के पहले जोड़ पर अंगूठे को रख दिया, ये 70 की अलामत है। देखिए, अंगूठे को पुश्त की तरफ नहीं ले जाना बल्कि सबाबा के पहले जोड़ पर रखना है। 40 की अलामत ये थी कि अंगूठे को जोड़ से नीचे ही पुश्त की तरफ हम ले जाते थे, ये 40 की अलामत थी। और ये 70 की अलामत ये है कि अंगूठे को बिल्कुल सीधा रखें
और सबाबा के पहले जोड़ तक इसको ले जाएं। इसमें अंगूठे को पुश की तरफ नहीं लेकर जाना। 80 की अलामत ये थी कि अंगूठे के नाखून की तरफ जो जोड़ है उस जोड़ पर सबाबा का पहला पोरा रख दें। सबाबा अंगूठे से आगे न निकली हो, उसका पहला पोरा इस जोड़ के ऊपर हो, तो यह है 80 की अलामत। देखिए 60 में नाखून के ऊपर थी सबाबा और सबाबा का एक पोरा अंगूठे से आगे निकला हुआ था, जबकि 80 में सबाबा का पहला पोरा अंगूठे के जोड़ पर है, नाखून पूरी तरह खुला हुआ है और सबाबा अंगूठे से आगे नहीं जा रही बल्कि उसका सर अंगूठे के जोड़ के ऊपर है पूरी तरह। तो ये थी 80 की अलामत। और 90 की अलामत ये थी कि अंगूठे को सीधा रखें और सबाबा को अंगूठे की जड़ में अपनी जड़ के करीब छोटे से छोटा दायरा बना लें। ये 90 की अलामत थी, 90 की अलामत। तो इस तरह दहाइयां जो हैं सबाबा और इबहाम के जरिए बतलाई जाती हैं। दहाइयों की अलामतें फिर एक मरतबा देख लें। 10 की अलामत कि सबाबा को अंगूठे के दरमियान वाले जोड़ पर रखें, एक छोटा दायरा, एक मुतवस्सित दायरा बन जाएगा। 20 की अलामत कि अंगूठे को सबाबा और वुस्ता के दरमियान इस तरीके से दाखिल करें कि अंगूठे का नाखून सबाबा के पहले पोरे के साथ जुड़ा हुआ हो। 30 की अलामत कि अंगूठे के सर पर सबाबा का सर रख दें और ये एक बड़ा सा दायरा बन गया। ये 30 की अलामत। 40 की अलामत के अंगूठे को सबाबा के पुश्त की तरफ ले जाएं, सबाबा के पहले की जड़ पर ही पुश्त की तरफ अंगूठे को ले गए और ये 40 की अलामत है। 50 की अलामत के अंगूठे को हथेली के दरमियान में जितना मोड़ सकते हैं आप मोड़ लें, अंगूठा हथेली से बाहर ना जाए, ये 50 की अलामत है। और 60 की अलामत कि सबाबा को अंगूठे की पुश्त पर इस तरह रखना है कि सबाबा के दरमियान वाला पोरा वो अंगूठे के नाखून को पूरी तरह अपने अंदर छुपा ले, ये 60 की अलामत है। और 70 की अलामत ये है कि अंगूठे को सबाबा के साथ सीधा रखा और फिर इसको थोड़ा सा ऊपर ले जाकर सबाबा के पहले जोड़ पर रख दिया, ये है 70 की अलामत। और 80 की अलामत ये है कि बाहर की तरफ जो नाखून की तरफ अंगूठे की जो पुश्त है इस पर जो जोड़ है इस जोड़ पर सबाबा के पहले पोरे को रख दिया, ये 80 की अलामत है। और 90 की अलामत यह है कि सबाबा के लिए छोटे से छोटा दायरा बना लें और छोटे से छोटा अंगूठे की जड़ में उसे रख दें, ये 90 की अलामत है, 90 की अलामत। तो इस तरह अरब इस दाएं हाथ के जरिए खिनसर, बिनसर और वुस्ता इनके जरिए इकाइयां बयान करते थे और सबाबा और इबहाम के जरिए दहाइयां बयान करते थे। मसलन अब देखिए 1 से लेकर 99 तक गिनती कैसे होगी इस दाएं हाथ पर, देखते जाइए। ये अलामत है 1 की, ये 2 की अलामत, ये 3 की अलामत, ये 4 की अलामत, ये 5 की अलामत, ये 6 की अलामत, ये 7 की अलामत, ये 8 की अलामत, ये 9 की अलामत और ये 10। अब 11 बतलाना है तो दहाई को भी बनाइए, 10 की दहाई बना लीजिए सब बाबा और इबहाम के जरिए और इधर सिर्फ उस खिनसर को मोड़ दीजिए, ये 11 की अलामत, उसके साथ बिनसर को भी मोड़ दें 12 की अलामत और ये उस्ता को भी साथ मोड़ दें, ये 13 की अलामत है इस वक्त, 13 की अलामत। और 14 कि ये 14 की अलामत, ये 15 की अलामत, ये 16 की अलामत, ये 17, ये 18, ये 19 और ये है 20, फिर 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 और ये है 30 और ये 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39
और ये है 40 की अलामत, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 और ये 50 की अलामत, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58 और 59 और ये 60 की अलामत, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69 और ये 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79 और ये 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89 और ये 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96 और ये 97, 98, 99। तो 99 तक आदद इस तरह दाएं हाथ पर शुमार किए जाते थे। और बाएं हाथ के जरिए सैकड़े और हजार बतलाए जाते थे। बेआईन ही वही तरीका जो दाएं हाथ में इकाइयां बतलाने का था, वो बाएं हाथ में सैकड़े बतलाने का है। तो लिहाजा बाएं हाथ में खिनसर, बिनसर और वुस्ता, इनके जरिए सैकड़े बयान होंगे, यानी 100 से लेकर 900 तक, 100, 200, 300, 900 तक। और सबाबा और इबहाम के जरिए दाएं हाथ में दहाइयां बयान होती थीं, लेकिन यहां हजार बयान होंगे, 1000 से लेकर 9000 तक। बेआईन ही वही तरीका है। देखिए किस तरह, मसलन दाएं हाथ में जो एक की अलामत थी, यानी खिनसर को मोड़ दिया, उसका सर अपनी जड़ के करीब ही है, ये 100 की अलामत है। 200 का आदत बतलाने के लिए खिनसर के साथ बिनसर को भी मोड़ दें, लेकिन इस तरीके से कि इनका सर इनकी जड़ के करीब ही रहे। 300 का आदत बतलाने के लिए खिनसर, बिनसर और उस्ता तीनों को मोड़ दें, लेकिन इस तरीके से कि तीनों का सर इनकी जड़ के करीब रहे। 400 का आदत बतलाने के लिए खिनसर को सीधा रखें और बिनसर और सब वुस्ता को झुका कर रखें। 500 का आदत बतलाने के लिए खिनसर के साथ बिनसर को भी सीधा कर दें, जबकि वुस्ता को उसी तरह झुका रहने दें कि उसका सर उसकी जड़ के करीब ही रहे। 600 का आदत बतलाने के लिए बिनसर को झुका दें, अलबत्ता खिनसर और वुस्ता को सीधा रखें। ये 600 की अलामत है। 700 का आदत, 700 की अलामत जो है कि खिनसर को पूरा मोड़ दें, जिस कदर दूर तक उसे मोड़ सकें, हथेली के आखिरी हिस्से तक, यह है 700 की अलामत। इसके साथ साथ बिनसर को भी मोड़ दें तो यह 800 की अलामत है, और उसके साथ वुस्ता को भी मोड़ दें तो ये 900 की अलामत है। तो बेआईन ही वही तरीका है जो दाएं हाथ में था, अलबत्ता वहां इकाइयां बयान होती थी खिनसर, बिनसर और वुस्ता के जरिए, और यहां पर सैकड़े बयान हो रहे हैं। और दहाइयां बतलाने के लिए दाएं हाथ में सबाबा और इबहाम इस्तेमाल होता था, जबकि बाएं हाथ में सबाबा और इबहाम हजार बतलाने के लिए इस्तेमाल होते हैं। मसलन अंगूठे के दरमियान वाले जोड़ पर सबाबा को रख दिया, यह है 1000 की अलामत। जो अलामत दाएं हाथ में 10 की थी, वो यहां पर 1000 की अलामत है। इसी तरह 20 की अलामत के अंगूठे को वुस्ता और सबाबा के दरमियान इस तरह रखा कि अंगूठे का नाखून सबाबा के पहले पोरे के साथ लग रहा है, ये 2000 की अलामत है। और 3000 की अलामत के अंगूठे के सर पर सबाबा का सर रख दें। दाएं हाथ में ये 30 की अलामत थी और यहां ये 3000 की अलामत है। 40 की अलामत जो दाएं हाथ में थी, वो यहां पर 4000 की अलामत है। अंगूठे को सबाबा की पुश्त पर ले जाएं जितना आप ले जा सकें, ये 4000 की अलामत है। 5000 की अलामत ये है कि अंगूठे को हथेली के दरमियान में मोड़ कर ले आए, जिस कदर मोड़ सकें।
6,000 की अलामत यह है कि सबाबा के दरमियान वाले पोरे को अंगूठे के नाखून पर इस तरह रखें कि नाखून पूरी तरह इसके नीचे छुप जाए। ये 6,000 की अलामत। 7,000 की अलामत यह है कि सबाबा के पहले पोरे पर इबहाम को रख दें। यह 7,000 की अलामत है। 8,000 की अलामत यह है कि अंगूठे के दरमियान वाले जोड़ पर बाहर की तरफ सबाबा का पहला पोरा रख दें। ये 8,000 की अलामत है। और 9,000 की अलामत यह है कि सबाबा को अपनी जड़ में पूरी तरह मोड़ दें कि छोटे से छोटा दायरा बन जाए, तो ये 9,000 की अलामत है। एक मरतबा फिर सैकड़े और हजार दोबारा देख लीजिए। ये बेआईनी ही वही तरीका है जो दाएं हाथ में इकाइयां और दहाइयां बतलाने का था। अलबत्ता यहां इकाइयों की जगह सैकड़े आ जाएंगे और दहाइयों की जगह हजार आ जाएंगे। मसलन 100 का आदद बाएं हाथ के जरिए सिर्फ खिंसर को झुकाया, ये 100 की अलामत है। ये 200 की अलामत, 300 की अलामत, ये 400 की अलामत, ये 500 की अलामत, ये 600 की अलामत, ये 700 की अलामत, ये 800 की अलामत और ये 900 की अलामत। और ये सब ये 1,000 की अलामत है और ये 2,000 की अलामत है और ये 3,000 की अलामत है। बड़े दायरा सब बाबा और इबहाम के लिए बना लिया। और ये 4,000 की अलामत है, अंगूठे को पुश्त पर ले गए सब बाबा के। और ये 5,000 की अलामत है और ये 6,000 की अलामत है और ये 7,000 की अलामत है और ये 8,000 की अलामत और ये 9,000 की अलामत है। यहां एक बात याद रखिएगा कि मुख्तलिफ किताबों में इस तरीक़ेकार की तफसील जो बयान की गई है उसमें इकाइयों के अंदर तो कोई इख्तिलाफ नहीं है। यानी इकाइयां जिस तरह यहां बयान की गई बेआईनी ही वही तरीका सब ने लिखा है कि खिंसर, बिनसर और रोबुस्ता के जरिए इकाइयां बयान की जाती हैं और इस तरीके से बयान की जाती हैं जैसे बयान हुआ। अलबत्ता दहाइयों के अंदर किताबों के अंदर इबारात मुख्तलिफ हैं और नीज दहाइयों की इतनी ज्यादा वजाहत भी नहीं की गई। तो बहरहाल दहाइयों के अंदर इख्तिलाफ है। बाज़ किताबों में दहाइयां और तरह दर्ज हैं, बाज़ में और तरह दर्ज हैं, लेकिन बहरहाल तरीका इसी तरह था कि खिंसर, बिनसर और वुस्ता के जरिए इकाइयां बयान होती थीं और सबाबा और इबहाम के जरिए दहाइयां बयान होती थीं, जबकि बाएं हाथ में खिंसर, बिनसर और वुस्ता के जरिए सैकड़े बयान होते थे और सबाबा और इबहाम के जरिए हजार बयान होते थे। तो बहरहाल दहाइयों के अंदर मुख्तलिफ तरीके किताबों में जिक्र किए गए हैं। और ये 10,000 की जो अलामत थी वो दोनों हाथों के जरिए अंगूठे के साथ सबाबा को इस तरह जोड़ दें कि एक चोंच नुमा शक्ल बन जाए, दाएं हाथ में भी और बाएं हाथ में भी ये एक चोंच नुमा शक्ल दोनों की बन गई। ये 10,000 की अलामत थी, 10,000 की। तो दाएं हाथ के जरिए 1 से लेकर 99 तक आदद बयान होते हैं, बाएं हाथ के जरिए 100 से लेकर 9,900 तक आदद बयान होते हैं। तो दोनों हाथों के जरिए 9,999 तक आदद बयान हुए। 9,900 बाएं हाथ के जरिए और 99 दाएं हाथ के जरिए बयान होते हैं। और फिर ये दोनों के लिए 10,000 की अलामत मैंने बयान कर दी। ये 10,000 की अलामत है, 10,000 की अलामत। मसलन आप किसी को 550 के आदद बतलाना चाहते हैं तो उसका तरीका ये है कि 500 की अलामत बाएं हाथ के जरिए बना लेंगे और 50 की अलामत दाएं हाथ के जरिए बना लेंगे। ये 550 की अलामत है। और अगर आप मसलन किसी को 313 का आदद बतलाना चाहते हैं तो 300 की अलामत हम बाएं हाथ के जरिए बना लेंगे और ये 10 की अलामत और ये 3 की अलामत,
तो ये 313 की अलामत हो गई, 313। और ये तरीका उकूदुल अनामिल कहलाता है। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।